हाय फ्रेंड, हाय गाइस। हाय चाची। हाय। आप लोग ठीक हो? हम ठीक हैं। दोस्तों, आजकल जौन लौंडन के कोनो गोड़न नहीं उठते। आजकल वहू लौंडे मोबाइल चला चला के लड़की पटावे लगी। अच्छा, अब उ लड़कियन से प्यार करे लगी। ये कोनो बात है? तो तुमका का दिक्कत चाची? तुमहू पटा लो कोनो बुढ़वा उड़वा। तुमहू तो इतना बड़ा का मोबाइल चलाऊ तो है बड़का वाला।